Hello, dear linguisticians. Hello, darling linguisticians. Hello, lovely linguisticians. Hello, amazing linguisticians. With a wholehearted, and warm wishes from Utkarsh Classes, your mentor Mahinder Kumar Sharma welcomes you to the core of my heart, to this amazing world of CUET, that stands for Common University Entrance Test, with the specific references to all the multiple central best universities of India in this academic mentorship from Utkarsh Classes. This is indeed a great privilege for me to be your mentor in this amazing class, where we will be moving further with some of the amazing approaches to understand the basic and the root words that belong to English language, which can be able to actually energize our vocab status as well as our word power. Of course, when we talk about such things, they are quite interesting, but at the same time, we need to float into the world of multiple linguistic approaches. Sometimes we need to come across with the Latin ones, and sometimes the Greek ones, sometimes the French ones, sometimes the German ones. Because if we talk about English language, it will be actually a mixture of multiple new, proto, modern, ancient, as well as I would say to you, foreign languages. So over here, we will be moving further with some of the significant approaches to understand some of our affixes in the form of some prefixes as well as suffixes. So kids, this is actually a great time for all of us. And this is my privilege as well as my honor to welcome Nibha Kumari, Ayushi Rathod, Sangeeta Dangi. This one is Kavita Sen and Angel, Swadesh, Bipin Kumar, Aman Verma, Sangeeta Dangi, and this one is Unique World, Kavita Sen, of course, Deepa Singh, and the last one is Nibha. Okay, so kids, when it comes about these all lovely linguisticians, even Mamta Singh also, good evening and good afternoon to everyone. Of course, if I talk about the words, then the word list will also be with the consisting of, I would say to you, multiple and an endless list. To what extent we can be comfortable to learn them. So it becomes an essential desire to understand and to learn and to imbibe the root words. Because if we are comfortable with the root words, perhaps we will be more comfortable to understand multiple words which are connected to that particular root word. So kids, of course, we will be moving further. Even I am also so excited to move further with some of the significant approaches to these words, and to understand and to even, I would say to you, expand the memories as well as the understanding of these new words. But before that, as it has always been a tradition that here we always start a class with a beautiful piece of motivation that says to us that this is an amazing composition which has been actually created by Sudarshan Fakir when he says to us, Zindagi tujhko jiya hai, koi afsos nahi. जिंदगी तुझको जिया है कोई अफसोस नहीं जहर खुद मैंने पिया है कोई अफसोस नहीं मैंने मुजरिम को मुजरिम ही ना कहा दुनिया में मैंने मुजरिम को मुजरिम ही ना कहा दुनिया में बस यही एक जुर्म किया है कोई अफसोस नहीं मेरी किस्मत में लिखे थे जो उन्हीं कांटों से मेरी किस्मत में लिखे थे जो उन्हीं कांटों से दिल के जख्मों को सिया है कोई अफसोस नहीं और अब गिरे संग या हो शीशों की बारिश फाकिर अब गिरे संग या हो शीशों की बारिश फाकिर अब कफन ओढ़ लिया है कोई अफसोस नहीं जिंदगी तुझको जिया है कोई अफसोस नहीं जहर खुद मैंने पिया है कोई अफसोस नहीं सो ऑफ कोर्स इट टीचेस अस इट स्पीक्स व्हाट दैट वी नीड टू एक्चुअली ओवरटेक ईच एंड एवरी सर्कमस्टेंस Anyhow, we need to prove ourselves with the best one, okay? And as I keep on saying to my lovely students also that, yeah, you need to be very, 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 very capacitated to the extent where you can be able to actually surpass each and every obstacle, okay? So kids, of course, if I talk over the root words, simple si baat hai ki koi bhi bhasha jo hoti hai, wo akeli apne aap mein independent nahi hoti hai. Bhashaein aapas mein judi hui hoti hai. Agar hum baat karte hain, sirf aur sirf angrezi भाषा की तो उसमें यू वॉन्ट बिलीव 60% जो वर्ड्स हैं वो आपके फ्रेंच लैंग्वेज से लिए हुए हैं मैक्सिमम आपके इसके अलावा जो वर्ड्स होते हैं वो लैटिन और ग्रीक भाषा से लिए हुए होते हैं इवन जैसे जैसे हम आगे चल रहे हैं और हम 2023 के बाद में जो हमारा फ्यूचरिस्टिक स्टेटस होने वाला है लैंग्वेज का उसमें भी बहुत सी अप्रोचेस क्रिएट हो रही है आज ऑस्ट्रेलिया की अपनी खुद की इंग्लिश लैंग्वेज है अमेरिका का अपना खुद का एक्सेंट है यूके का अपना खुद का स्टेटस है
है, इवन इंडिया के अंदर भी एक इंडियन इंग्लिश जो है वो डेवलप हो रही है। सिंगापुर अगर आप जाते हो तो वहां पर कई डायलेक्ट्स वो मिलकर के इंग्लिश लैंग्वेज है उसको बनाते हैं, जिसको हम शिंग्लिश कहते हैं, हैं। और आजकल का जो ट्रेंड है जिसमें व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसी चीजें आ चुकी हैं, जहां पर हम बहुत ही शॉर्टकट यूज कर रहे हैं, कई ऐसे टर्म्स जैसे सेल्फी वर्ड हुआ आपका, जो बिल्कुल लेटेस्ट और बिल्कुल न्यूली आपका एडेड वर्ड है टू डिक्शनरी। तो ये सब चीजें जो होती है ये एक लैंग्वेज के उस स्टैंडर्ड को शो करती है जो ट्रांसफॉर्मिंग है, जो डेवलपिंग है और जो मॉडिफाइंग है, थ्रू आउट मॉडिफिकेशंस के साथ में आगे चल रहा होता है। ऐसी ही चीजों में किसी भी एक इंडिपेंडेंट स्टेटस के ऊपर एक लैंग्वेज को समझना और उस लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करना बहुत मुश्किल होता है। तो अगर हम बात करते हैं हमारे वोकैब स्टेटस की, तो सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों यही होता है कि हम कितना वोकैब लर्न करेंगे, कितना कुछ सीखेंगे। तो कुछ एक ऐसे इंपॉर्टेंट बहुत वाइडली यूज किए जाने वाले सफिक्सेस, जिनमें प्रीफिक्सेस होते हैं आपके, उसके अलावा आपके सफिक्सेस होते हैं, उन सबको हम समझते हैं कि भी किस तरीके से एक छोटा सा वर्ड होता है, उस वर्ड से हम मल्टीपल चीजें जो होती हैं उनको सीख सकते हैं। जैसे कई बार हमने डिस्कस भी किया है कि भी आपने एक वर्ड को पिकअप किया एंड द वर्ड इज एस यू आर, द वर्ड इज एस यू आर, सर, ओके, द वर्ड इज एस यू आर, सर। अब इस सर वर्ड जो है इट इज फ्रॉम व्हाट, दिस इज एक्चुअली अ लैटिन वर्ड, दिस इज एक्चुअली अ लैटिन वर्ड। ये कौन सा शब्द है आपका, एक लैटिन शब्द है। इस शब्द का मतलब होता है आगे निकल जाना। क्या मतलब होता है, आगे निकल जाना, ठीक है, किसी चीज से आगे निकल जाना। अब इससे कनेक्टेड कई वर्ड्स बनेंगे जिसमें कहीं ना कहीं से ये सिग्निफिकेंट मीनिंग जो है वो छुपा हुआ रहेगा। कई ऐसे वर्ड्स भी होते हैं जो इसके अलावा होते हैं लेकिन उसमें ये प्रीफिक्स यूज होता है, बट कहीं ना कहीं से हम उसके साथ में कनेक्ट अपने आप को कर सकते हैं। एग्जैक्टली, सर्वाइवल है, सर्वाइवल। अब यहां पर सर के साथ में हम ऐड कर देते हैं एस यू आर पी ए एस एस, सरपास, हमने कह दिया सरपास, मतलब किसी चीज से आगे निकल जाना है, किसी चीज से आगे निकल जाना, दैट मीन्स ओवरटेक, दैट मीन्स ओवरटेक। द सेम हैपन्स सरमाउंट, द सेम हैपन्स सरमाउंट, है, एट द सेम टाइम इट बिकम्स सर्विलेंस, सर्विलेंस, सर्विलेंस। तो कहने का मतलब इफ वी कैन बी एबल टू बी कंफर्टेबल विद जस्ट वन रूट वर्ड, चाहे वो सफिक्स बन रहा हो या प्रीफिक्स बन रहा हो, ठीक है ना, इवन सरपिटिशियस, चोरी चोरी चुपके चुपके सरपिटिशियली, ठीक है, दैट मीन्स इफ यू टॉक अबाउट, तो एक वर्ड से हम वो सारे के सारे वर्ड समझ सकते हैं। तो हम अपनी जर्नी शुरू कर रहे हैं दोस्तों, हम कुछ सिग्निफिकेंट आपके रूट वर्ड्स, उनकी जो ओरिजिनेटिंग पॉइंट है या उनका जो ओरिजिन स्टेटस है, कौन सी लैंग्वेज से लिए गए हैं, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, और उससे बनने वाले कुछ वर्ड्स जो मैंने यहां पर लिए हैं और कुछ वर्ड्स जो आप कॉमेंट बॉक्स में डालने वाले हो। तो द जर्नी इज गोइंग टू बी वेरी अमेजिंग ओवर हियर, ओके, सो लेट्स स्टार्ट अ जर्नी किड्स। व्हेन इट कम्स अबाउट दिस पर्टिकुलर वर्ड, आपका सबसे पहला जो वर्ड आता है दैट इज ऑटो, दैट इज व्हाट, ऑटो, ऑटो इज एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड, ऑटो इज एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड, और ऑटो का मतलब होता है सेल्फ। क्या मतलब होता है दोस्तों ऑटो का, सेल्फ, जो अपने आप से किया जाता है, जो अपने आप से जुड़ा हुआ होता है। अब अगर हम इससे बात करते हैं ऑटोमोबाइल, क्या होता है ऑटोमोबाइल, दैट मीन्स ऑफकोर्स वी नो जो रिक्शा होता है, या मान लो कि आपके ऑटो पार्ट्स वगैरह होते हैं, या जो फिर जो आपकी गाड़ी चलने वाली होती है, उसमें कहीं जो भी आपका टेक्नोलॉजिकल हिस्सा होता है, जो भी आपका एक इलेक्ट्रिकल हिस्सा होता है, दैट इज कनेक्टेड टू, जो अपने आप चलता है एक पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट को या इक्विपमेंट को फिक्स करने के बाद में, दैट इज कंसिडर्ड ऑटोमोबाइल। नेक्स्ट वन इज ऑटो पायलट, That means आपका पायलट होगा लेकिन वो अपने आप में ही वर्क कर रहा होगा, आपका पायलट होगा बट वो अपने आप में ही वर्क कर रहा होगा। एंड सेकेंड वन इज ऑटोबायोग्राफी, दैट इज ऑटोबायोग्राफी। बायो का मतलब होता है जीवन, ग्राफी का मतलब होता है जीवन लेखन, और ऑटो का मतलब होता है खुद के द्वारा। जब कोई अपने ही जीवन का लेखन लिखता है, अपने ही जीवन की बात कहता है, उसे हम क्या बोलते हैं, ऑटोबायोग्राफी, क्या बोलते हैं, ऑटोबायोग्राफी। एंड इवन मेनी स्टूडेंट्स आर सेंडिंग मी मल्टी सम मोर वर्ड्स ऑल्सो, लाइक ऑटोमेटिक है, ऑटो व्हील, इवन ऑटो स्ट्राडा, इवन ऑटो फोन्स, और एक सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम बात करते हैं ऑटोनॉमस है, अगर आपने ये वर्ड सुना हो दोस्तों, ए
UTONOMOUS, ऑटोनोमस है, ऑटोनोमस मतलब कोई भी एक ऐसी संस्था, कोई भी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जिसके पास में अपने खुद के सारे राइट्स होते हैं, अपने खुद के सारे उसके पास में क्या होते हैं, पावर होते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं स्वायत्त, ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन, दैट मींस हम उसको क्या कहते हैं, स्वायत्त। ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन का मतलब होता है यस ऑटोनोमस, बिल्कुल। ऑटोबायोग्राफी इज आत्मकथा। तो ध्यान रखो, अगर कहीं से आपके किसी वर्ड में अगर ऑटो वर्ड यूज हो रहा है, दैट मींस इट विल बी कनेक्टेड टू व्हाट, इट विल बी कनेक्टेड टू सेल्फ। नेक्स्ट दोस्तों, जो हमारा वर्ड है दैट इज एक्चुअली ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड एंड दिस इज BIO, बायो। बायो इज कनेक्टेड टू लाइफ, एज यू ऑल अंडरस्टैंड वेरी वेल। बायो मींस लाइफ, चाहे वो बायोस्फेयर की बात कर लो या बायोलॉजी की बात कर लो आप, हैं, या फिर एग्जैक्टली स्वायत्त, बिल्कुल सही बात है, सॉवरेनिटी, या फिर आप बायोग्राफी की बात कर लो, हैं। बायो का मतलब होता है क्या, जीवन से जुड़ी हुई चीजें। तो अगर हम इसको बायोलॉजी से कनेक्ट कर देंगे, लॉजी का मतलब होता है क्या कि भाई हाँ, वो स्टडी जिसमें आपकी बायो की स्टडी होती है, तो वो क्या बन जाती है, वो बन जाती है जीव विज्ञान। बायोस्फीयर वो बिल्कुल हमारे आसपास का वो घटक जिसमें जीवन होता है, जिसमें जीवन पलता है। और बायोग्राफी एक ऐसी चीज जिसमें आपके जीवन के बारे में लिखा हुआ होता है, लेकिन अगर वो आपने खुद ने लिखा है तो वो ऑटोबायोग्राफी बन गया है, किसी और ने लिखा है तो बायोग्राफी बन गया है। अगर मैं किसी के ऊपर लिखता हूं तो वो बायोग्राफी है, और को मैं अपने ऊपर लिखता हूं तो वो क्या है, ऑटो बायोग्राफी। एग्जैक्टली, बायोग्राफी, एग्जैक्टली, बायो टू मी इवन बायो शॉक, एग्जैक्टली है। तो कहने का मतलब बायो इज कनेक्टेड टू व्हाट, बायो इज कनेक्टेड टू लाइफ, दैट इज कनेक्टेड टू लाइफ। इफ यू स्विच ओवर टू द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड, दैट इज ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड। और दोस्तों ये आपका वर्ड है क्रोनो, दैट इज क्रोनो। क्रोनो इज द वर्ड दैट बिलोंग्स टू ग्रीक लैंग्वेज और ग्रीक कल्चर, जिसका मतलब होता है टाइम। क्रोनो का मतलब होता है दोस्तों टाइम। अब क्रोनो के साथ में जो भी वर्ड जुड़ेगा वो टाइम को इंडिकेट कर रहा होगा, या टाइम के साथ में अपने रिलेशन को इंडिकेट कर रहा होगा। कैसे, यहां पर देखो आप, क्रोनोलॉजी, ठीक है, अभी हमने बायोलॉजी के बारे में डिस्कशन किया था, मतलब एक ऐसी स्टडी जो आपको जीवन के बारे में बताती है जो बायो से कनेक्टेड है। तो एक ऐसी स्टडी जो आपको किसके बारे में बताती है, टाइम के बारे में बताती है। दैट मींस क्रोनो इज टाइम, और टाइम की जो स्टडी होती है तो दैट इज क्रोनोलॉजी। मतलब आप पीछे के जो इवेंट्स होते हैं उन इवेंट्स को डिस्कस करते हो, उनको समझते हो, और उनको जब एक लिस्ट में प्रिपेयर करते हो, एक ऑर्डर में प्रिपेयर करते हो, एक सीक्वेंस में प्रिपेयर करते हो, उसको हम क्या बोलते हैं, क्रोनोलॉजी। नेक्स्ट इट कम्स अबाउट क्रोनिक, दैट नेक्स्ट इट कम्स अबाउट क्रोनिक। जो चीज क्रोनोलॉजी होती है वो नाउन होता है, क्रोनिक जो होता है दोस्तों उसको हम बोलते हैं एडजेक्टिव, दैट इज एन एडजेक्टिव। अब क्रोनिक वो चीज जो टाइम के साथ में कनेक्टेड है, चली आ रही है। क्रोनिक डिजीज हो गई, क्रोनिक प्रॉब्लम हो गई, क्रोनिक स्ट्रक्चर हो गया, कोई क्रोनिक रूल हो गया, कोई क्रोनिक बुक हो गई आपकी, या कोई क्रोनिक आपका कोई भी किसी भी तरह का, वी कैन कॉल इट एम्बियंस हो गया। मतलब क्रोनिक बेसिकली एक ऐसी चीज जो टाइम के साथ में कनेक्टेड है, डीपली रूटेड है। क्या है, डीपली रूटेड है, एग्जैक्टली हम उसको बचपन से भी कह सकते हैं। लेकिन बचपन का मतलब तो क्या हो गया, एक पर्टिकुलर टाइम हो गया, वो बचपन के पहले से भी है, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम के साथ में वो क्रोनिक है, कनेक्टेड है। एंड दिस इज सिंक्रोनाइज, दिस इज सिंक्रोनाइज। क्रॉन, क्रॉन का मतलब हो गया टाइम, और सिंक का मतलब हो गया इकट्ठा करना, और उसके साथ में IZE जुड़ गया, तो ये क्या बन गई आपकी दोस्तों, ये बन गई आपकी verb. This is what? Verb. That means, जब भी किसी चीज को आप organize करते हो तो आप उसको synchronize करते हो, और किसके according? आप उसको time के according organize करते हो। जब भी किसी चीज को आप time के according organize करते हो, हैं? आप उसको एक proper timeline के साथ में connect करके उसको organize करते हो, it is connected what? Synchronize. That means when we are arranging something as per the timeline, that means we are synchronizing. हम उस चीज को क्या कर रहे हैं, synchronize कर रहे हैं, coordinate कर रहे हैं. Very nice. Next is also linguisticians a Greek word, and that means geo. That means geo. ये सारे वही words हैं जो बहुत widely use होते हैं, और जिनके affixes या suffixes और prefixes के रूप में हम काफी बार इस्तेमाल करते हैं. Geo. Geo is also a Greek word which means earth. Geo का मतलब क्या होता है दोस्तों,
अर्थ मतलब होता है। अब इस जियो से कनेक्टेड कोई भी चीज आप ले लो, अगर आपने ले लिया यहां पर जियोलॉजी, दैट मींस एक ऐसी स्टडी जिसमें अर्थ के बारे में होती है, क्या होती है, अर्थ के स्ट्रक्चर के बारे में उसकी स्टडी होती है, जिसको हम क्या कह सकते हैं, अर्थ विज्ञान, या फिर हम उसे कह सकते हैं भूगोल। क्या कह सकते हैं दोस्तों हम उसको, भूगोल है एक ऐसी स्टडी जिसमें आपकी जियो, जिसमें आपके अर्थ के बारे में स्टडी की जाती है। नेक्स्ट वन इज जियोग्राफी, जियोग्राफी दैट इज ऑल्सो कनेक्टेड टू वॉट, एग्जैक्टली जियोग्राफी। एंड नाउ इट कम्स अबाउट जियो कैचिंग, दैट इज वॉट, जियो कोचिंग, जियो कोचिंग दैट इज ऑल्सो, दैट मीन्स द स्टडी वेर वी कैन बी एबल टू कनेक्ट आर सेल्स टू वॉट, टू द स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ, टू द हिस्ट्री ऑफ द अर्थ, एंड टू द, आई वुड से टू द प्रीवियस एरा ऑफ द अर्थ, वॉट एवर दैट इज कनेक्टेड टू अर्थ, दैट इज कनेक्टेड टू जियो, इवन जियोमेट्री ऑल्सो दैट मंथ, यस वेरी नाइस। नेक्स्ट वन इज ऑल्सो किड्स एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड, दैट इज ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड, और इसका मतलब होता है हाइड्रो। क्या होता है, हाइड्रो। अब हाइड्रो का वर्ड आते ही दिमाग में एक चीज याद रखना, हाइड्रो का मतलब होता है पानी। क्या मतलब होता है हाइड्रो का, हाइड्रो का मतलब होता है दोस्तों पानी, एग्जैक्टली क्या होता है, हाइड्रो का मतलब होता है पानी। अब यहां पर आपने कह दिया हाइड्रोलॉजी, क्या बोल दिया, हाइड्रोलॉजी एक ऐसी स्टडी जो किसके साथ में कनेक्टेड है, वाटर के साथ में, दैट मीन्स हम उसे कह सकते हैं द स्टडी ऑफ वाटर। क्या कह सकते हैं, द स्टडी ऑफ वाटर। और अगर हम बोल दें हाइड्रोप्लेन, क्या बोल दें, हाइड्रोप्लेन दैट मींस एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसी प्लेन जो किससे कनेक्टेड है, किससे चलने वाली है, हाइड्रो, किससे, जो पानी है उसकी ताकत से चलने वाली, हाइड्रोप्लेन। एंड व्हेन इट कम्स अबाउट डिहाइड्रेट, अब दोस्तों डी जो होता है वो क्या होता है, एक प्रीफिक्स होता है, और डी का मतलब होता है ऑपोजिट, डी का मतलब क्या होता है, ऑपोजिट, दैट मींस हाइड्रेट पानी होना और डिहाइड्रेट पानी नहीं होना। जब बॉडी डिहाइड्रेट होनी शुरू होती है तो मतलब बॉडी में किसकी कमी होनी शुरू हो जाती है, पानी की कमी होनी शुरू हो जाती है। तो हाइड्रो इज कनेक्टेड टू व्हाट, वाटर, एग्जैक्टली। अब एक चीज देखो एक बार के लिए, अगर मैं यहां पर लिख दूं एच वाई डी आर ओ पी एच ओ बी आई ए, हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया, बिल्कुल निशा बिश्नोई, अगर हाइड्रोफोबिया लिख दिया तो बताओ क्या हो जाएगा, दैट मीन्स दिस इज फियर ऑफ वाटर, दैट मीन्स दिस इज फियर ऑफ वाटर। जब भी किसी को डर लगता है पानी से, क्या लगता है, पानी से, तो वो क्या हो जाएगा आपका, फियर ऑफ वाटर। इवन एक्वाफोबिया भी होता है, ठीक है ना, इवन एक्वाफोबिया भी होता है, एक्वाफोबिया, इवन एक्वाफोबिया भी, एग्जैक्टली, अफ्रेड ऑफ वाटर, पानी का डर, हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया। नाउ इट कम्स, आपने हाइड्रोलिक एनर्जी भी सुनी होगी कि भी हाँ, जो पानी से चलने वाले आपकी जो टर्बाइंस वगैरह होती हैं या फिर इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह होते हैं जो हाइड्रोलिक पावर से चलने वाले होते हैं, दैट इज ऑल्सो कनेक्टेड टू वॉट, वॉटर, एग्जैक्टली, इवन एक्वाफोबिया इज ऑल्सो कनेक्टेड। नेक्स्ट इज ऑल्सो आर ग्रीक वर्ड, अगला भी हमारा एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है दोस्तों MONO, और ये बहुत वाइडली यूज होता है। मोनो का मतलब होता है वन, मोनो मीन्स वन, अगर आपने मोनो बोला है दैट मीन्स वी विल बी टॉकिंग अबाउट व्हाट, जस्ट वन थिंग। जैसे यहां पर हो गया आपका मोनोक्रोम, क्या हो गया दोस्तों यहां पर आपका मोनोक्रोम। अब एक चीज देखना, ये जो मोनोक्रोम है इसमें क्या है, इसमें वर्ड्स हैं, एक तो है आपका MONO, मोनो, ठीक है, ऐसे हम मीनिंग नहीं समझ पाएंगे कि भाई हाँ मोनोक्रोम का मतलब क्या होता है, लेकिन मोनो का मतलब होता है क्या, वन, मोनो का मतलब होता है आपका वन, ठीक है। और क्रोम, क्रोम, क्रोम का मतलब होता है कलर, क्रोम का मतलब होता है कलर, क्रोम का मतलब होता है कलर। तो मोनोक्रोम का मतलब क्या हो गया, सिंगल कलर, क्या हो गया दोस्तों, मोनोक्रोम का मतलब सिंगल कलर। अब ये पूरा का पूरा वर्ड है, इसका आपको मीनिंग पता लग जाएगा अपने आप बहुत इजीली, वेरी नाइसली यू कैन बी एबल टू फाइंड आउट द मीनिंग, द मोनोक्रोम मीन्स सिंगल कलर, सिंगल कलर। That means, अगर हमें थोड़ा बहुत भी रूट वर्ड पता होगा तो हम कनेक्ट कर पाएंगे कि क्रोम का मतलब होता है कलर और मोनो का मतलब होता है सिंगल, तो दैट मीन्स दैट विल बी अ सिंगल कलर बेस्ड। अब दोस्तों अगर मान लो कि यहां पर मोनोलॉग है, ठीक है ना, लोग का मतलब होता है वार्तालाप, बातचीत, और मोनो का मतलब होता है एक, दैट मींस जब कोई अपने आप से बात करता है, जब कोई अपने आप से ही बात कर रहा होता है, ठीक है ना, दैट इज कंसीडर्ड मोनोलॉग। और मोनोपोली का मतलब होता है कि जब आपके पास में एकाधिकार होता है,
किसी भी चीज में है, चाहे वो सेलिंग मान लो, मार्केट मान लो, इकोनॉमी मान लो, है, दैट इज कंसिडर्ड व्हाट मोनोपोली है। मोनोपोली का मतलब होता है एकाधिकार, अकेले का अधिकार, एक जने के पास में सारे के सारे पावर होने, क्योंकि मोनो का मतलब क्या होता है, सिंगल। मोनो का मतलब होता है सिंगल। अब यहां पर कुछ एक वर्ड्स और आ गए हैं कि लाइक मोनार्की, ओके, मोनार्की इज ऑल्सो अ वर्ड, लुक एट हियर, MONARCHY। अब दोस्तों आपको पता है मोनार्की का मतलब होता है जिसमें एक ही राजा होता है और उसी राजा के पास में सारे के सारे, या सारे के सारे क्या है, पावर होते हैं, ऑटोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, एब्सोल्यूटिज्म। नाउ संगीता डांगी इज आस्किंग सर इस टॉपिक में से क्वेश्चंस कैसे आएंगे। बच्चा क्वेश्चंस कुछ भी आ सकता है इस टॉपिक में से, है, आपके सिनोनिम्स आ सकते हैं, आपके एंटोनिम्स आ सकते हैं, आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस भी आ सकते हैं, ओके। दिस इज जस्ट टू बिल्ड अप योर वोकैबुलरी, है, कि हाउ टू अंडरस्टैंड एंड हाउ टू ट्राई टू कनेक्ट। हमें हर वर्ड आता हो ऐसा नहीं होता है, लेकिन हम हर वर्ड को ट्राई करके, कोशिश करके, कनेक्ट करके ये सीख सकते हैं कि यार इस वर्ड का ये मतलब हो सकता है। आज अगर मान लो कि आपका कोई सिनोनिम्स का कोई क्वेश्चन है या आपके एंटोनिम्स का कोई क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन में जो वर्ड्स यूज हुए हैं उन वर्ड्स के बारे में आपको नहीं पता है, आपको तीन पता है लेकिन एक नहीं पता कि एक क्या होगा, तो उसका जो गैस करने का तरीका होगा, आइडिया निकालने का तरीका होगा, वो वही रूट वर्ड होगा। हो सकता है कि उस वर्ड में कोई एक ऐसा रूट वर्ड हो जो आपको पढ़ा हुआ हो और आपको आता हो, सो यू विल बी मोर कंफर्टेबल टू अंडरस्टैंड that the word belongs to that particular category and that category means this particular thing. So I can say that yeah, it can be assist as this with this particular meaning. है, कोई ना कोई तरीका है वो आप निकाल सकते हो. Exactly. तो ये हो गया आपका mono. Mono का मतलब होता है दोस्तों single. Exactly single. Next one is photo. अब फोटो को बेसिकली हम जब अपनी लैंग्वेज में कनेक्ट करते हैं तो वी टॉक अबाउट द पिक्चर्स जो हम कैप्चर करते हैं, किससे, कैमरा से। लेकिन जब यही वर्ड आपका रूट वर्ड बनता है ग्रीक लैंग्वेज का तो फोटो का मतलब होता है दोस्तों लाइट, या फोटो का मतलब होता है लाइट। एग्जैक्टली, फोटोग्राफी, दैट मींस लाइट से जो ग्राफी होती है आपकी, दैट इज फोटोग्राफी। व्हेन इट कम्स अबाउट फोटोग्राफ, व्हेन इट कम्स अबाउट फोटोजेनिक, व्हेन इट कम्स अबाउट फोटोसिंथेसिस, दैट मींस एक ऐसी चीज जिसमें लाइट की प्रेजेंस होती है। जब हम कैमरे को क्लिक करते हैं तो उसमें फ्लैश होता है। जब हम फोटोजेनिक की बात करते हैं, दैट मींस समथिंग कनेक्टेड टू द लाइट, जो लाइट के अकॉर्डिंग वर्क करने वाला होता है। एंड फोटोसिंथेसिस इज ऑल्सो द प्रोसेस in the presence of light and water, तो photosynthesis, that means photo will be indicating what, yes sir, MTP की भी चुका है, provided by Utkarsh classes to try कर सकते हैं, exactly बच्चा, that means when we talk over such issues, like how to build up our vocabulary, how to strengthen our word power, that can be possible to be the root words only. Next it comes kids tele, okay, that is tele, huh? अब tele का मतलब क्या होता है, Greek language के अंदर tele का मतलब होता है far, क्या मतलब होता है tele का, far, और जब far मतलब होता है तो अब इससे connected हर एक word के अंदर आपकी ये far वाली जो feeling होती है या ये जो meaning होता है ये आपको feel होगा। कैसे, आपने कहा telescope, आपने कहा telescope जो दूर की चीजें आपको दिखा सकता है, आपने कहा telecommute, टेलीकम्यूट जो एक जगह से दूर दूसरी जगह जा सकता है, मतलब ट्रेवल कर सकता है। सेकंड इज टेलीपैथी, टेलीपैथी जहां पर आपके बीच में डिस्टेंस है, इवन आफ्टर यू कैन बी एबल टू अंडरस्टैंड द इमोशंस एज वेल एज द कनेक्शन बिटवीन टू थिंग्स, दैट इज टेलीपैथी। डिस्टेंस के बावजूद भी यू कैन क्रिएट सम कॉन्टैक्ट एंड द कॉन्टैक्ट इज विदाउट एनी काइंड ऑफ फिजिकल और मटीरियलिस्टिक एक्सपोजर, आई वुड से टू कनेक्टिविटी, या इवन टेलीविजन ऑल्सो, कि दूर से आप उस चीज को देख सकते हो या दूर से उसका दर्शन हो सकता है, इसीलिए हम टेलीविजन को दूर दर्शन कहते हैं। इवन टेली कम्युनिकेशन, और हमारा सबसे अच्छा दोस्तों टेलीफोन है, सबसे बढ़िया हमारा क्या, टेलीफोन, TELEPHONE, सबसे अच्छा क्या है हमारा, टेलीफोन, जिसमें हम दूर से क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, दूर से क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। इफ आई स्विच ओवर टू द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज ऑल्सो, दैट इज एक्चुअली अ लैटिन वर्ड। लैटिन का मतलब होता है वो कंट्रीज जो आपके साउथ अमेरिका के नॉर्थ टिप के ऊपर होते हैं, जिसमें वेनेजुएला हुआ आपका है, that means Venezuela जैसे countries आपके, they are considered Latin American countries। तो Latin American countries में जो Latin language है वहां से बनता है आपका word, that is BENE, बेन, that is BENE, बेने actually, लेकिन वो
एड होने के बाद में आपके वर्ड्स के साथ में वो बेन बोला जाता है. तो इट बिकम्स व्हाट, बेन का मतलब होता है दोस्तों गुड. क्या मतलब होता है? गुड. बेन इज गुड, जो अच्छा होता है. जैसे आपने कहा बेनिफिट, दैट मीन्स लाभ होना, किसी चीज का फायदा होना. आपने कहा बेनेवोलेंट, बेनेवोलेंट का मतलब होता है जेनरस पर्सन, या फिर हम उसे कह सकते हैं उदार. क्या कह सकते हैं हम उसे? उदार, परोपकारी. और हम जब कहते हैं बेनिडिक्शन, बेनिडिक्शन मतलब किसी को उसके अच्छे के लिए, किसी को उसकी भलाई के लिए जो शब्द कहे जाते हैं, खास करके जिनको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल आशीर्वाद. क्या कह सकते हैं हम उसको? आशीर्वाद. क्या कह सकते हैं दोस्तों? आशीर्वाद. एग्जैक्टली. और जब यही बैने के साथ में आपका एम ए एल माल हो जाता है, आपका क्या हो जाता है? एम ए एल माल है, या समटाइम्स इट इज प्रोनाउंस एज मैल ऑल्सो. माल का मतलब हो गया आपका बुरा, उल्टा. बैने का उल्टा हो गया माल. दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड, दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड, जिसका मतलब होता है बुरा. और ये किसका ऑपोजिट है? ये ऑपोजिट है आपका बैने का. इसका मतलब होता है बुरा, और बुरा मतलब मैलेवोलेंट है. भाई बेनेवोलेंट हो गया आपका उदार, और मैलेवोलेंट हो गया आपका कौन? डिसऑनेस्ट या लालची. क्या हो गया? डिसऑनेस्ट या लालची. और जो बेनेवोलेंट होता है दोस्तों, वो क्या होता है? वो जेनरस भी होता है. वो क्या होता है? जेनरस भी होता है, जेनरस भी होता है, काइंड हार्टेड होता है. और जो लालची होता है वो ग्रीडी भी होता है. क्या होता है? वो ग्रीडी भी होता है. ठीक है. और माल प्रैक्टिस, दैट मींस एक गलत आदत करना, या गलत जो तौर तरीके होते हैं उनका इस्तेमाल करना, या कोई गलत काम है वो करना, दैट इज मेल प्रैक्टिस. और मेल फंक्शन, जब कोई चीज आपकी सही तरीके से काम नहीं करती है, खास करके कोई गैजेट, कोई इलेक्ट्रिकल गैजेट या कोई आपका कंप्यूटर सिस्टम अगर प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहा होता है, गलत वर्क कर रहा होता है, बुरा वर्क कर रहा होता है, दैट इज कंसिडर्ड वॉट? यस, दैट इज कंसिडर्ड माल फंक्शन. मतलब किसी चीज का बुरा प्रभाव होना या बुरा काम करना, दैट इज माल फंक्शन. तो इसको आप कनेक्ट कर सकते हो किसके साथ में? एम ए एल के साथ में, जिसका मतलब होता है बुरा. नेक्स्ट, इफ आई स्विच ओवर, दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड, दैट इज अ वर्ड दैट वी कॉल पीईडी, पैड. पैड का मतलब होता है दोस्तों फूट. क्या मतलब होता है? माई फुट है. पैड का मतलब होता है फुट, और फुट का मतलब होता है पैर. तो दैट मीन्स पीईडी, पीईडी का मतलब हो गया पैर. अब कैसे हुआ इसका मतलब? देखो यहां पर आपके पास में आया पेडेस्ट्रियन, आपके पास में आया पेडेस्ट्रियन. पेडेस्ट्रियन का मतलब पैर से चलने वाला. क्या हो गया आपका? पैर से चलने वाला, मतलब पैदल यात्री. पेडेस्ट्रियन का मतलब हो गया आपका पैर से चलने वाला या पैदल यात्री. और दोस्तों जब आपने कहा पैडल, क्या कहा आपने? पैडल है, जो साइकिल में होते हैं, जिनको आपको पैरों से क्या करना होता है? मूव करना होता है. तो पैड का मतलब क्या हो गया? पैर हो गया. और जब आप बात करते हो दोस्तों सेंटीपेड की, किसकी बात करते हो? सेंटीपेड की. सेंटीपेड का मतलब, अब इसमें दो वर्ड्स हो गए, आप एक हो गया आपके पास में सेंटी, और दूसरा हो गया आपका पीई डीई. अब दोस्तों सेंटी का मतलब होता है 100, और पैड का मतलब होता है पैर. जिसके 100 पैर होते हैं, जिसके क्या होते हैं? 100 पैर होते हैं. तो वो एक जानवर होता है ना, जो सीलन वाले इलाकों में, या जहां पर हमारे मॉइस्चर होता है, या खास करके मॉनसून के सीजन होते हैं, बारिश के दिनों में निकलता है, जिसके बहुत सारे पैर होते हैं. ठीक है ना, छोटे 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 पैर होते हैं. दैट इज कंसिडर्ड वॉट? एग्जैक्टली, दैट इज कंसिडर्ड. या तो कहने का मतलब वी जस्ट कॉल इट सेंटीपेड. तो पेड का मतलब हो गया पैर, और सेंटी का मतलब हो गया 100, 100 पैरों वाला जानवर, 100 पैरों वाला जानवर. नेक्स्ट, इफ आई गो विद माय नेक्स्ट वर्ड, दैट इज आल्सो अ लैटिन वर्ड, इट इज कंसीडर्ड पीओआरटी, पोर्ट. और पोर्ट का मतलब होता है दोस्तों कैरी. यस, पोर्ट का मतलब होता है कैरी. क्या बोलते हैं उसको? गोजर बोलते हैं अभी हिंदी में उसको, क्या बोलते हैं? बट वो सेंटीपेड जिसमें बहुत सारे छोटे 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 उसके पैर होते हैं, और बिल्कुल थोड़ा सा रेड और ब्राउन कलर का होता है, दैट इज सेंटीपेड. या नाउ इट कम्स पोर्ट. पोर्ट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड, जिसका मतलब होता है कैरी करना, लेकर के जाना किसी चीज को. जब आपने कहा पोर्टेबल, आपने कहा पोर्टेबल, जिस चीज, जो चीज एबल है किसके? कैरी करने के. जिस चीज को आप कैरी कर सकते हो, इधर से उधर लेकर के जा सकते हो. जैसे ये मार्कर हुआ, ये पोर्टेबल है, लेकिन स्टूडियो पोर्टेबल नहीं है. दैट मीन्स जिस चीज को हम लेकर के जा सकते हैं. ट्रांसपोर्ट, ट्रांस का मतलब होता है यहां से वहां. ट्रांस का मतलब यहां से वहां, और पोर्ट का मतलब होता है लेकर के जाना. तो जब कोई चीज को यहां से लेकर के वहां लेके जाते हैं, दैट इज कंसिडर्ड ट्रांस
पोर्ट, एग्जैक्टली। और दूसरा हुआ आपका एयरपोर्ट, जो हवा के थ्रू आपको लेकर के जाता है। आई हैव गॉट वन कॉमेंट, पासपोर्ट, दैट गिव्स यू एन एक्सेस टू मूव फ्रॉम वन कंट्री टू द अदर कंट्री। हाँ, नेक्स्ट इज SCI, नेक्स्ट इज SCI, साई। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, साई का मतलब होता है नो, किसी चीज को जानना। एंड दैट इज ऑल्सो वॉट, दैट इज अ लैटिन वर्ड, दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड। अब साइंस का मतलब होता है क्या, जानना, किसको जानना, हाँ? अभी हमारे आसपास के माहौल को जानना या दीन दुनिया के बारे में जानना। बट अगर हम बात करते हैं किसकी, कॉन्शियंस की, किसकी बात करते हैं दोस्तों हम, अगर हम बात करते हैं कॉन्शियंस की। अब एक चीज देखना, कॉन्शियंस, कौन का मतलब होता है खुद, और शियंस का मतलब होता है जानना। तो जब किसी इंसान, जब कोई अपने आप को जानता है, अपने जमीर को जानता है, अपने वजूद को जानता है, तो हम उसे क्या बोलते हैं, कॉन्शियंस। क्या बोलते हैं, कॉन्शियंस, दैट मीन्स हमारा अपना जमीर, हमारा अपना जमीर। अब यहां पर हो गया आपका नेक्स्ट वर्ड, दैट इज प्रीशियंट, दैट इज प्रीशियंट। अब देखो प्रीशियंट में दो वर्ड्स है आपके, एक है आपका PRE, प्री, और दूसरा है आपका SCIENT। अब SCI का मतलब होता है जानना, और प्री का मतलब होता है पहले, प्री का मतलब होता है पहले। दैट मीन्स वी कैन से किसी चीज को पहले ही जानना, दैट मीन्स पहले ही जानना, पहले ही जानना। जब आप किसी चीज का आभास करते हो, किसी चीज को प्रिडिक्ट करते हो, या किसी चीज को फोरटेल करते हो, दैट इज कंसिडर्ड प्रीशियंट, पहले ही किसी चीज को जान लेना, नो बिफोर। या बच्चा वो कॉन्शियस जो होता है वो अलग होता है, कॉन्शियस, दैट मीन्स अगर हम बात करते हैं इसी SCI के साथ में, CONSCIOUS, कॉन्शियस का मतलब होता है जो जागृत अवस्था में होता है, जिसको दिखता है, सुनता है, मतलब लिविंग पर्सन, वी कैन कॉल इट कॉन्शियस। और कॉन्शियसनेस का मतलब होता है उससे जुड़ी हुई चेतना, लाइक इफ आई एम टॉकिंग टू यू, आई एम अ कॉन्शियस पर्सन, क्योंकि मेरे अंदर क्या है, वो जिंदगी वाली चेतना है। द सेम हैपेंस विद यू ऑल्सो, यू ऑल आर कॉन्शियस पीपल, दैट्स व्हाई यू आर रिप्लाइंग थ्रू आउट। हाँ, तो कॉन्शियस मतलब कोई पर्सन जिसको अपने आप को जो जानता है, होशो हवास में, जिसको हम कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज AUD, ऑड, दैट इज ऑड, दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड, जिसका मतलब होता है हियर। अब जब भी कोई बात आपकी AUD के साथ में कनेक्ट होती है दोस्तों, तो उसे हम क्या बोलते हैं, हियर के साथ में कनेक्ट, चाहे वो ऑडिबल हो, चाहे वो इनऑडिबल हो, चाहे वो ऑडियो हो, चाहे वो ऑडियो वीडियो हो, चाहे वो ऑडियो विजुअल हो, कुछ भी, जिसमें भाषा सुनना, जो चीज ऑडियो के साथ में कनेक्टेड है, दैट इज कनेक्टेड टू व्हाट, हियर, जो चीज सुनने के साथ में कनेक्ट हो सकती है। अब यहां पर ऑडिबल हो गया, ऑडियो हो गया, और ऑडिशन हो गया। ऑडिशन मतलब वो चीज जिसको हम सुनते हैं, चाहे कोई जानवर की आवाज है, चाहे किसी लाउड स्पीकर की आवाज है, चाहे किसी ट्रैफिक की आवाज है, दैट इज ऑडिशन, जिसको हम सुन सकते हैं। और व्हेन वी टॉक अबाउट द अदर थिंग्स, एग्जैक्टली, ऑटो डायल, ऑटो डायल। अब देखो ऑटो का मतलब अपने आप, डायल का मतलब हो गया कोई चीज है जिसके बारे में डायल करना। तो व्हेनेवर यू आर डायलिंग समथिंग और वो अपने आप डायल हो रहा है, दैट इज कंसिडर्ड व्हाट, ऑटो डायल। या इवन ऑडियो बुक ऑल्सो। अब देखो ऑडियो बुक, बुक जिसके अंदर क्या होता है, जिसको आप सुन सकते हो। व्हेन देयर इज अ बुक व्हिच कैन बी एबल टू बी हर्ड इजीली, दैट वी कॉल व्हाट, ऑडियो। यस, एक लव्य सर प्रीफिक्स एंड सफिक्स थोड़ा बता देते बच्चा, इसमें ये सारे के सारे जो रूट वर्ड्स हैं, ये क्या हो रहे हैं, ये या तो प्रीफिक्स बनेंगे, या सफिक्स बनेंगे, या एफिक्स बनेंगे। दैट मीन्स आपका जो रूट वर्ड होता है वो या तो सबसे पहले यूज होगा, या फिर एंड में यूज होगा, या फिर कहीं पर बीच में यूज होगा, और वो एक नया वर्ड फॉर्म करेगा। लेकिन जहां पर भी वो यूज होगा, वो अपने रूट वाले जो मीनिंग है ना, उसको नहीं छोड़ेगा, उसको वो इंडिकेट करेगा, वो कनेक्ट करेगा उन चीजों के साथ में। जैसे आगे आपका एक वर्ड आएगा THEISM, थीज्म, ठीक है ना, थीज्म। ये क्या हो गया आपका, धर्म से कनेक्टेड, थीज्म का मतलब धर्म से कनेक्टेड। अब अगर हम मान लो कि इस वर्ड को लेके चलते हैं कि THEIST, थीस्ट, थीस्ट का मतलब जो ईश्वर की बात मानता है। अब इसके आगे आपने प्रीफिक्स लगा दिया ATHEIST, अथीस्ट, मतलब एंटी, जो ईश्वर की बात नहीं मानता है, जो ईश्वर की बात नहीं मानता है। तो वी कैन से आस्तिक और नास्तिक। तो ये क्या होते हैं कि ये वर्ड के साथ में जुड़ करके, या किसी वर्ड के साथ में कनेक्ट होकर के एक नया वर्ड बनाते हैं।
एक नया वर्ड बनाते हैं, और नया वर्ड बनाते ही क्या हो जाता है, वो आपका वर्ड अपने अंदर उस रूट वर्ड को लेकर के एक नया मीनिंग प्रूव करता है, लेकिन वो रूट वर्ड का जो मीनिंग होता है वो उसी में छुपा हुआ होता है. एग्जैक्टली. सो नाउ इट कम्स योर नेक्स्ट वर्ड दैट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड. सी हियर, दिस इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड दैट मीन्स JECT, जेक्ट. और जेक्ट का मतलब होता है दोस्तों थ्रो, किसी चीज को फेंकना. क्या होता है जेक्ट का मतलब? थ्रो करना किसी चीज को. अब एक चीज देखो एक बार के लिए, जेक्ट. जब हम इंजेक्शन लगाते हैं तो हम वर्ड यूज करते हैं क्या? इंजेक्ट. तो किसी चीज को अंदर फेंकना, डालना. इंजेक्शन में क्या होता है, झटके से वो अंदर छोड़ी जाती है वो चीज. इजेक्ट, किसी चीज को छोड़ देना या किसी चीज को निकाल देना या किसी चीज को रिलीज कर देना है. प्रोजेक्टाइल, जो भी आपका प्रोजेक्ट होती है चीज, जैसे आज मान लो कि मैं आपके सामने बोल रहा हूं, ठीक है ना, तो वो क्या होगा, वो जो आपका प्रोजेक्शन होता है, वो जो प्रोजेक्टाइल होती है, उस चीज को प्रेजेंट किया जाता है, तो उसको स्क्रीन के ऊपर हम क्या करते हैं, उसको स्क्रीन के ऊपर थ्रो करते हैं, डिस्प्ले करते हैं, जो आपके सिग्नल्स होते हैं. दैट मीन्स JECT इज वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड दैट स्पीक्स किसी चीज को थ्रो कर देना. नेक्स्ट वन इज SPECT, दैट इज SPECT, स्पेक्ट. और स्पेक्ट इज ऑल्सो अ लैटिन वर्ड जिसका मतलब होता है सी, देखना. जब भी आप बात करते हो स्पेक्ट की, दैट मीन्स वॉट, वी आर वॉचिंग समथिंग स्पेक्टेक्यूलर, जिसको देखने लायक है, जो देखने के जैसा होता है. जैसे स्पेक्टेटर मतलब देखने वाला, दर्शक. स्पेक्टेकल जिससे हम देखते हैं, चश्मा, जिससे हम देखते हैं चश्मा. इंस्पेक्ट, इंस्पेक्ट किसी चीज को देखना, किसी चीज को क्या करना, ऑब्जर्व करना, किसी चीज को क्या करना, ऑब्जर्व करना. और स्पेक्ट से क्या बनेगा, स्पेक्टेक्यूलर, दैट इज स्पेक्टेक्यूलर. स्पेक्टेक्यूलर, ओके, स्पेक्टेक्यूलर, यस, स्पेक्टेक्यूलर, देखना, देखने लायक. ओके, कोई चीज जो देखने लायक होती है, स्पेक्टेक्यूलर, देखने लायक, देखने लायक, स्पेक्टेक्यूलर. एग्जैक्टली. इवन इंस्पेक्टर हो गया आपका, व्हेन वी टॉक अबाउट प्रोस्पेक्ट, रिट्रोस्पेक्ट. एग्जैक्टली. तो स्पेक्टेक्यूलर विल ऑल्सो बी अ वर्ड, और स्पेक्ट का मतलब क्या हो जाएगा आपका, देखना. नेक्स्ट वर्ड इज TERRA, टेरा. हाँ, अब ये टेरा जो होता है, इट इज कनेक्टेड टू व्हाट, इट इज कनेक्टेड टू अर्थ. टेरा इज कनेक्टेड टू अर्थ, जिसका लैटिन में मतलब होता है धरती. अब यहां पर मान लो कि आपने कहा टेरेन, मतलब धरती में जो घाटियां होती है वो सब की सब क्या कहलाती है, टेरेन. व्हेन वी टॉक अबाउट टेरिटरी, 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 दैट मीन्स वो चीजें जो बाउंड्रीज के ऊपर होती है, वो पृथ्वी जिसके बाद में किसी और की पृथ्वी या किसी और का इलाका शुरू हो जाता है, मतलब बाउंड्री जिसको हम कह सकते हैं. एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल, वो चीज जो इस पृथ्वी की नहीं है बल्कि यहां से अलग है, हम उसे क्या कहते हैं, सुपरनेचुरल. हम उसे क्या कहते हैं, सुपरनेचुरल, सुपरनेचुरल, या फिर हम उसे कहते हैं पैरानॉर्मल. क्या कहते हैं, पैरानॉर्मल, पैरानॉर्मल. जो चीज एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल होती है दोस्तों, उसे हम क्या बोलते हैं, पैरानॉर्मल. और जो चीज टेरेस्ट्रियल होती है, जो चीज क्या होती है, टेरेस्ट्रियल होती है, वो क्या होती है, नॉर्मल होती है. वी ऑल आर टेरेस्ट्रियल ह्यूमन बीइंग्स, वी ऑल आर टेरेस्ट्रियल बॉडीज, बट इफ समवन इज एन एलियन, दैट विल बी कंसिडर्ड एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल, दैट मीन्स पैरानॉर्मल और सुपर नेचुरल. यस, अंडरस्टूड. नेक्स्ट वर्ड. नाउ इफ यू स्विच ओवर टू द नेक्स्ट वर्ड, इट इज एक्चुअली नियो, दैट इज नियो, जिसका मतलब होता है न्यू. एंड दिस इज एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड, दिस इज एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड न्यू, जिसका मतलब होता है न्यू. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट नियोलॉजिज्म, इफ यू टॉक अबाउट नियोलॉजिज्म, दैट मीन्स कोई भी जो नया शब्द आता है, है? नए शब्द, नए शब्द का नया अर्थ,
जब भी कोई नया शब्द ऐड होता है या किसी शब्द का नया मीनिंग बनता है उसे हम बोलते हैं नियोलॉजिज्म, जो आपके नए वर्ड्स के साथ में कनेक्ट होता है, जो आपके नए वर्ड्स के साथ में। और जब हम बात करते हैं नियोनेटल, नियो का मतलब होता है न्यू और नेटल का मतलब होता है बच्चा या जो जन्म लिया हुआ बच्चा होता है। तो जब भी कोई बच्चा जन्म लेता है उसके साथ में कनेक्टेड कोई चीज होती है उसे हम क्या बोलते हैं, नियोनेटल या नियोनेटल। एंड इफ वी टॉक अबाउट नियोक्लासिकल, नियोक्लासिकल एक दैट मींस द एरा और द क्लासिकल स्टेटस है दैट इज वेरी क्वाइट न्यू, जो बिल्कुल लेटेस्ट तौर के ऊपर आपका क्लासिकल स्टेटस चल रहा है दैट वी कॉल नियो क्लासिकल, एग्जैक्टली नियो क्लासिकल। एंड देन व्हेन इट कम्स अबाउट नियोलोथिक, ओके नियोनेट, इवन नियोफाइट एज वेल एज नियोनेटल, इवन नियो क्लासिकल। नेक्स्ट वर्ड इज ऑल्सो एक्चुअली अ ग्रीक वर्ड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट एक्चुअली comes in multiple exams, a Greek word, and this is many, and that we call poly, that we call poly. अब दोस्तों जहां पर poly का word use हो रहा है वो क्या है, many, और इसका उल्टा होता है mono, जिसका मतलब होता है एक। So mono means one, poly means बहुत सारा। अब poly का मतलब हो गया polygon, है polygon, polygon का मतलब जो आपकी जिसमें बहुत सारी shapes वगैरह होती है। At the same time, if I talk about polygamy, polygamy का मतलब जिसमें बहुत सारी शादियां होती है, बहुत सारे पति होते हैं, बहुत सारी पत्नियां होती है, a certain sort of tradition जहां पर multiple husbands आते हैं, even multiple wives आते हैं, that is polygamy. And at the same time, if I talk about polyglot, glot is connected to what language, जिसको बहुत सारी भाषाएं आती हैं, जिसको बहुत सारी भाषाएं आती है, that is considered what, polyglot, या बहुत सारी भाषाएं, that means multi languages. Multi languages, ठीक है। अब अगर हम इसको कर दें monogamy, that means only one husband, है? Polygamy, multiple husbands, monogamy, one wife, polygamy, multiple wives, okay, exactly. Now it comes your next word that is retro, that is retro. Retro is actually a word that belongs to Latin culture or Latin root and it speaks back. It speaks back. जब भी कोई चीज रिवर्स होती है, पीछे होती है, that is considered what, retro. जैसे आपने कहा retroactive, that means वो चीज जो आपकी back आकर के वापस active होती है, that is retroactive. Thing is retrograde, वो चीज जो आपकी कहीं ना कहीं से आपके प्रीवियस हिस्ट्री के साथ में कनेक्ट होने के बाद में वापस से ग्रेड में आती है, अपग्रेड होती है, दैट इज रेट्रोग्रेड। रेट्रोस्पेक्टिव, अभी हमने स्पेक का मतलब समझा था कि किसी चीज को देखना, और रेट्रो का मतलब होता है रिवर्स। तो जब आप पीछे अपने अतीत में किसी चीज के बारे में झांकते हो, देखते हो, सोचते हो, मनन करते हो, दैट इज रेट्रोस्पेक्टिव अप्रोच, है रेट्रोस्पेक्टिव अप्रोच, गोइंग बैक and then coming across and watching something कि हाँ भाई कोई इंसान है वो अपने वापस अतीत में जाकर के कोई चीज है उसके बारे में सोच रहा है। एकलव्य, नहीं सर, many husbands में polyandry होता है, but even after जो wives वगैरह होती है that is polygamy, कि भी हाँ आपके पास में जो marriage का status होता है poly के अंदर वो ज्यादा होता है। That means in case if you have multiple wives, that means multiple marriages. If you have multiple husbands, that means multiple marriages. That is considered polygamy. Exactly. Poly ka matlab zyada. Next one is CEDE. Seed. अब देखो यहां पर हमने कई बार वर्ड सुना है रिसीड, सिसीड, है कंसीड, तो ये क्या होते हैं आपके, दैट मींस दे स्पीक अबाउट अस, दैट सेज टू अस गो, दैट इज आल्सो अ लैटिन वर्ड जिसका मतलब होता है गो। अब नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट सिसीड, That is secede, है? भाई जब भी किसी कंट्री के अंदर, जब भी कोई किसी कंट्री या कैपिटल में कोई चीज जो होती है उसको कम कर दिया जाता है, that is secede. If I talk about concede, concede is something where we can be able to actually hide something, है? If I talk about intercede, intercede का मतलब होता है आपस में कहीं पर एक जगह से दूसरी जगह जाना, that is considered intercede. If I talk about the next word, that is fer, fair. F-E-R, ferry word सुना होगा, that is also a Latin word that means carry. जिस तरीके से port का मतलब होता है carry Greek language के अंदर, वैसे Latin word के अंदर, Latin language के अंदर F-E-R का मतलब क्या होता है आपका, carry. Proceed, proceed का मतलब होता है आगे चलना, है आगे कोई चीज है उसको करना, exactly. So we can say about transfer, देखो F-E-R, transfer, यहां से वहां क्या करना, कैरी करना, भेज देना, दैट इज ट्रांसफर।
FERY, फेरी। फेरी का मतलब होता है वो शिप जिसमें सामान यहां से लेकर के आप वहां तक भिजवाते हो। नेक्स्ट वन इज इन्फ्रेंस। इन्फ्रेंस अंदर की चीज है उसको बाहर लेकर के आना, जिसका मतलब होता है निष्कर्ष निकालना। क्या मतलब होता है? निष्कर्ष निकालना। क्या मतलब होता है दोस्तों? निष्कर्ष निकालना है या निष्कर्षात्मक, जो कनेक्टेड होती है किससे? रिजल्ट ओरिएंटेड होती है। नेक्स्ट वर्ड इज ऑल्सो अ ग्रीक वर्ड विच स्पीक्स अबाउट ग्राफ, दैट मीन्स राइट। That means write. अब दोस्तों graph का मतलब होता है लिखना। कौन सी लैंग्वेज के अंदर? ग्रीक के अंदर। अब अगर यहां पर आपने बोल दिया graphic, तो that means वो चीज जो किससे कनेक्टेड है? किसी लिखावट से कनेक्टेड है या किसी लिखी हुई चीज से कनेक्टेड है। आपने बोल दिया autograph। ऑटो का मतलब होता है अपने आप और ग्राफ का मतलब होता है लिखना, मतलब अपने बारे में कोई चीज लिखना या अपनी बात या अपना सिग्नेचर जो है वो करना। टेलीग्राफ। टेली का वर्ड मतलब हमने अभी सीखा था कि टेली का मतलब होता है दूर और ग्राफ का मतलब होता है लिखना। तो जब भी किसी संदेश को आप दूर भेजते हो वो क्या बन जाता है? आपका टेलीग्राफ है। तो वर्ड्स दोनों कनेक्ट हो गए आपके अलग अलग रूट्स के, टेली और ग्राफ। ग्राफ का मतलब लिखना और टेली का मतलब हो गया आपका दूर। एग्जैक्टली या टेलीग्राम ऑल्सो। नेक्स्ट वर्ड इज दैट इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट, दैट इज LOG लोग, जिसका मतलब होता है शब्द। और ये कौन से ओरिजिन से है? आपके ग्रीक ओरिजिन से। लोग का मतलब होता है शब्द, वर्ड। नाउ इट मीन्स व्हेन वी टॉक अबाउट लॉजिक, है कि भाई हाँ ये जो वर्ड है कौन सा वर्ड जो लॉग से कनेक्टेड है, व्हाट डज इट प्रेजेंट, इसका मीनिंग क्या है, इसका लॉजिक क्या है। इफ आई टॉक अबाउट डायलॉग, है इफ आई टॉक अबाउट डायलॉग, दैट मींस व्हेन इट कम्स अबाउट द वर्ड्स व्हिच इज स्पोकन इट बीन बिटवीन टू पीपल, है इन बिटवीन टू पर्संस। नेक्स्ट वन इज मोनोलॉग। अब मोनो इज द वर्ड जो बताता है हमें किसी चीज के बारे में, सिंगल चीज के बारे में, और लोग का मतलब क्या हो गया? वर्ड। तो जब अपने ही आप में एक ही आदमी शब्दों के साथ में खेल रहा होता है, दैट इज कंसिडर्ड मोनोलॉग। एपिलोग होता है दोस्तों जो एंड में होता है। एपी का मतलब होता है एंड और लोग का मतलब होता है शब्द। यह भी अपने आप में एक अच्छा वर्ड है, एपिलोग। ओके, एपिलोग, दैट इज एपिलोग। अब एपी का मतलब क्या होता है? एपी का मतलब होता है एंड। एपी का मतलब होता है दोस्तों एंड, एंड। ओके, और लोग का मतलब हो गया वर्ड्स, दैट मींस एंड में जो बोले जाते हैं वर्ड्स किसी भी चीज में, दे आर कंसिडर्ड एपिलोग। ओके, प्रोलोग जो बाद में बोले जाते हैं, ठीक है ना? यस। नेक्स्ट वन इज MAGN, मैग्न। नेक्स्ट वन इज MAGN, मैग्न। मैग्न का मतलब होता है दोस्तों ग्रेट। और ये कौन से ऑरिजिन से है? आपका लैटिन ऑरिजिन से है। अब इससे देखो, मैग्नीफाई, किसी चीज को बड़ा करना, मैग्नीफाई, ग्रेट करना, किसी चीज को और बड़ा करना। इफ आई टॉक अबाउट मैग्नीट्यूड, दैट मींस आपकी ऊंचाई के ऊपर जो आपकी स्थिति होती है, जो लोकेशन होती है, दैट इज मैग्नीट्यूड। नेक्स्ट इज मैग्निफिशेंट। मैग्निफिशेंट का मतलब होता है बहुत ही भया, मतलब बहुत ही भव्य और बहुत ही बेहतरीन, दैट इज मैग्निफिशेंट। है समथिंग विच इज वॉट, विच इज ग्रेटली एक्सपोज, ग्रेटली कनेक्टेड और ग्रेटली रिटन। एग्जैक्टली, मैग्निफिशेंट। इफ आई टॉक अबाउट द नेक्स्ट वर्ड, दैट इज MIS, मिस, जिसका मतलब होता है BAD, बैड। दोस्तों मिस होती क्या हो गया? ये प्रीफिक्स बनता है और किसी भी चीज का एंटोनिम्स क्रिएट करता है, विलोम करता है, बुरा बनाता है उस चीज को। क्या बनाता है? बुरा बनाता है। अब देखो यहां पर मिसबिहेव, मिसबिहेव कि भी वो बिहेव जो अच्छा नहीं है, दैट इज मिसबिहेव। वो लीड जो मिस कर दी गई है, मतलब किसी को पथ से भ्रष्ट कर दिया गया है, किसी को गलत रास्ता बताया गया है। और उसके साथ साथ में मिस फॉर्चून, एक ऐसा भाग्य जो खराब है, जो अच्छा नहीं है, जिसको हम कहते हैं दुर्भाग्य। क्या कहते हैं? दुर्भाग्य। तो कहने का मतलब जब भी मिस के साथ में कोई वर्ड कनेक्ट हो गया है वो क्या बन गया आपका? एग्जैक्टली, मिसोजिनिस्ट, मिसोजिनी है वो जो महिलाओं के अगेंस्ट में होता है, महिलाओं से नफरत कर रहा होता है, है? मिस एंथ्रोपिस्ट, वो आदमी जो अपने ही जो क्या बोलते हैं मनुष्य होते हैं, ह्यूमन बींग्स होते हैं, ह्यूमन रेस होती है, उनके अगेंस्ट में होता है। एग्जैक्टली, तो मिस, इवन मिस अंडरस्टैंडिंग हो गया आपका, निशा बिश्नोई। मिस अंडरस्टैंडिंग मीन्स ऐसी अंडरस्टैंडिंग जो गलत है, खराब है, ऐसी अंडरस्टैंडिंग जो गलत है, खराब है। एग्जैक्टली। नेक्स्ट वन इज
Next one is multi. That is very common word, which is a Latin word, and it means many. It means many. अब जहां पर multi use हो गया वहां पर क्या हो गया? Many. जैसे आपने कहा multiply, that means आपको क्या करना है? उसको बड़ा करना है, गुणा करना है. Multinational, that means we will be saying about a particular approach which is beyond nations, with the multiple nations. If I talk about multilingual, lingual का मतलब होता है भाषा, और multi का मतलब हो गया बहुत सारी. So multilingual का मतलब बहुत सारी भाषाओं के साथ में कोई चीज जब connected होती है, that is hater of mankind, yes, misanthropist, exactly. Okay, next one is omni. अब दोस्तों omni का मतलब होता है all. आपने herbivorous पढ़ा, carnivorous पढ़ा, omnivorous पढ़ा. omni का मतलब था सारे, उसको सब चलते हैं, वो हर तरह का होता है. और omni आपका Latin word है जिसका मतलब होता है all. और omni से जब word बनता है omnivorous, जो मांस भी खाता है, घास भी खाता है, हैं? Omnipotent. Potent का मतलब होता है ताकतवर, शक्तिमान. Omni मतलब हर जगह, जो हर जगह शक्तिमान होता है, हर जगह powerful होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? God. क्या बोलते हैं जिसको हम? God, भगवान. और एक होता है आपका omniscient. अभी आपने magnificent देखा, जो बहुत भव्य होता है. Omniscient जो हर जगह भव्य होता है, सबसे भव्य होता है, इसको भी हम क्या बोलते हैं? That is also God. तो कहने का मतलब, when the root words can be able to be understood, we can be able to be more comfortable to create. Multi-talented, exactly बच्चा. Omnipresent, even we can use omnipresent. Omnipresent. अब अगर मान लो कि मैंने यहां पर एक वर्ड बनाया, चलो एक बार बताना मुझे omni के साथ में. मैंने यहां पर लिखा omni, omni, और इसके साथ में मैंने ऐड कर दिया, इसके साथ में मैंने ऐड कर दिया क्या? vocal. ओके, अब ये वर्ड बन गया आपका नया, that is omnivocal. ठीक है, हो सकता है कि डिक्शनरी में नहीं मिले आपको वर्ड, बट अगर मान लो कि आपने ये वर्ड बना दिया है omnivocal, गलत नहीं होगा. इसका क्या मीनिंग निकलेगा फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ. ओके, अगर हमने इस वर्ड को लिखा omnivocal, तो हाउ विल यू कनेक्ट इट? यू नो व्हाट डज omni मीन? यू नो व्हाट डज vocal मीन? Now, if these two words are combined, क्योंकि ऐसे ही आपके जो correspondents होते हैं, reporters होते हैं, writers होते हैं, ये नए words बनाते हैं, और नया word बनने के बाद में आपका word है, वो धीरे-धीरे use में आना शुरू होता है, और उसके बाद में dictionaries जो होती है, वो उनको add कर लेती है, और वो आपका एक particular word बन जाता है. World, many words नहीं बच्चा, omnivocal. देखो, vocal का मतलब बोलने वाला, बहुभाषी नहीं बच्चा, बहुभाषी नहीं. One who speaks many words, हाँ, बहुत सारे शब्द नहीं बच्चा, speak by, yes, omnivocal, जो हर जगह अपनी बात या अपनी बात है वो कह सकता है. Omnivocal, है? भई जो हर जगह अपनी बात कह सकता है, जो vocal होता है, बोलने वाला होता है, जो अपने शब्द, अपनी भाषा, अपनी बात, अपनी ज़बान हर कहीं पर भी, जहां मतलब कोई भी शर्म नहीं, कोई भी चीज नहीं, बहुत सारी भाषाएं नहीं होगी फिर वो यहां पर. वोकल का मतलब बात बोलने वाला, हो सकता है कि वो omnivocal फ्रेंच भी हो सकता है, omnivocal जर्मन भी हो सकता है, omnivocal इंडियन भी हो सकता है, बट omnivocal दैट मींस हु कैन बी एबल टू स्पीक एवरीवेयर, हैं? हु कैन बी एबल टू स्पीक एवरीवेयर, तो वी कैन से वन हु कैन स्पीक, वन हु कैन स्पीक Everywhere, one who can speak everywhere. भी किसी को भगवान दर्शन देंगे, अगर फ्रांस में दर्शन देंगे तो भगवान फ्रेंच बोल देंगे, जर्मनी में देंगे तो जर्मन बोल देंगे, इंडिया में देंगे तो इंडियन बोल देंगे, हिंदी बोल देंगे, इंग्लिश बोल देंगे, पाकिस्तान में देंगे तो उर्दू बोल देंगे. That means the God will be omnivocal. Mostly ये जो, हाँ, मुंह फट तो मत बोलो भाई, मुंह फट तो फिर वो आपका opinionated कह सकते हो आप उसको, ये outspoken होता है बच्चा, मुंह फट तो आपका outspoken होता है, outspoken, इसको हम क्या बोलते हैं? मुंह फट, ठीक है,
आउटस्पोकन, जो मुंहफट होता है वो क्या होता है, आउटस्पोकन होता है। चैटरबॉक्स भी नहीं बोल सकते हो, चैटरबॉक्स का मतलब होता है बहुत ज्यादा बोलने वाला, चैटरबॉक्स का मतलब होता है बहुत ज्यादा बोलने वाला। ऑम्निवोकल का मतलब थ्रू आउट वी कैन स्पीक सच थिंग्स। सर हमें इस टाइम बहुत ज्यादा फीवर हो गया है तो आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस नहीं ले पाती हैं, क्या करें? सिंपल पर्सन, कोई बात नहीं बच्चा, द क्लासेस विल बी गिवन टू यू थ्रू आउट, यू कैन वॉच देम इवन लेटर ऑल्सो, और इवन आपकी ये वाली जो क्लास है इसको भी आप बाद में देख सकते हो। आउट स्पोकन इज फॉर द या, बट वोकल मीन्स बोलने वाला, ओमनी वोकल थ्रू आउट, बिल्कुल स्पेसिफिकली हम लाइक वी कनेक्ट सच वर्ड्स टू द ऑलमाइटी गॉड ओनली, क्योंकि ओमनी पोटेंट भी गॉड होता है, ओमनी प्रेजेंट भी गॉड होता है, ओमनी सेंट भी गॉड होता है। ओके, यस। नेक्स्ट इज, so I hope when it comes about these old words you are quite comfortable everyone, let me know what was the status। अब एक simple से सबसे एक request है कि if we talk about such root words तो discuss करो, ठीक है ना। Even I will send you multiple PDFs, कुछ ऐसे important PDFs जो competitive exams में use होते हैं, जिनमें आपके ये root words है जिनसे आप नए words सीख सकते हो, ठीक है ना। Dictionaries को consult करना सीखो, उन dictionaries में से एक word को पकड़ो, उनसे multiple जो words बनते हैं आपके उन सब को पढ़ो आप, एक बार समझ में आ जाएगा तो connect करना सीख जाओगे, connect करना सीख जाओगे तो you can be able to easily surmise as well as guess कि भी हाँ ये वाला वर्ड जो है वो इसके साथ में कनेक्ट होता है। जैसे अगर हमने एक डिस्कशन किया था अभी यहां पर CHROMA, क्रोमा, ठीक है ना। अब दोस्तों क्रोमा का मतलब क्या था, क्रोमो कलर, क्रोमा का मतलब था कलर। अगर मान लो कि मैंने यहां पर इस वर्ड को ऐसे बना दिया ACHROMATIC, बताओ, अब अगर आपसे कोई पूछे मैं बोल दूं कि क्रोमा का मतलब होता है कलर, ठीक है। अब अगर आपको कोई बोल दे कि भी हाँ इसका मतलब बताओ क्या होगा, व्हाट विल बी योर सजेशन, लेट मी नो। क्रोमा का मतलब होता है कलर, अगर मैंने बना दिया इससे अक्रोमेटिक, आप क्या बोलोगे इसको, किस तरीके से आप इसको गैस कर सकते हो कि भी हाँ ये इसका मतलब ये हो सकता है। Why discuss हुआ था, हाँ तो कोई बात नहीं, अगर हुआ था तो बताओ इसमें कि आपको मैंने कहा कि भी chroma means color और मैंने इसके पहले अ लगा दिया, बेरंग, वेरी गुड निभा। अ का मतलब होता है, अगर हम डिस्कस करते हैं कि ए, अगर आपने ये ए लगा दिया इसका मतलब होता है विदाउट, इसका मतलब क्या होता है विदाउट, गूगल मत देखना प्लीज, इसका मतलब होता है विदाउट। और क्रोमेटिक मतलब कलर, तो क्या हो गया डिसकलर्ड या कलरलेस, क्या हो गया कलरलेस, ठीक है, क्या हो गया कलरलेस। और अगर मान लो कि ये एक वर्ड बन गया यहां पर, मैंने लिख बना दिया MONOCHROMATIC, कितना बड़ा वर्ड। अब इसको लर्न करने बैठेंगे हम समझ ही नहीं पाएंगे, मोनोक्रोमेटिक मोनोक्रोमेटिक, अरे यार ये क्या मतलब हुआ। लेकिन अब आप इसका दो मिनट में मतलब निकाल दोगे, बताओ अगर आपके सामने ये वर्ड आ जाए मोनोक्रोमेटिक, आपको क्या निकालना है, MONO मोनो का मतलब है, आपको क्या निकालना है, सबसे पहले आपको निकालना है मोनो का मतलब, फिर आपको निकालना है क्रोमा का मतलब, फिर आपको निकालना है टिक का मतलब, तो क्या हो जाएगा बताओ, सिंगल कलर, वेरी गुड आर्यन सिसोदिया, क्या हो गया सिंगल कलर। मोनोक्रोमेटिक का मतलब हो गया आपका सिंगल कलर, क्या हो गया सिंगल कलर, क्या हो गया सिंगल कलर, वेरी गुड। और अगर मान लो कि यहां पर मैंने लिख दिया POLYCHROMATIC, ठीक है ना, पॉलीक्रोमेटिक, पॉलीक्रोमेटिक, अब सुनने में बड़ा अटपटा लगेगा, लर्न करेंगे तो एक बार तो हो जाएगा बट वापस कुछ दिनों में हम भूल जाएंगे, तो पॉलीक्रोमेटिक का मतलब क्या हो जाएगा, तो यू नीड टू सर्च फॉर कि भी हाँ पॉली का मतलब क्या होता है, बहुत सारा, हाँ क्रोमेटिक का मतलब होता है कलर्स, तो ऑफ कोर्स वी कैन से पॉलीक्रोमेटिक का मतलब हो गया मल्टी कलर्स है, व्हाट विल बी द आंसर, मल्टी कलर्स, क्या हो जाएगा आपका मल्टी कलर्स, मल्टी कलर्स, ओके मल्टी कलर्स, मैनी कलर्स है, एक्रोमेटिक हो गया आपका, डाइक्रोमेटिक हो गया आपका, हाँ। तो कहने का मतलब अगर आपको थोड़ा बहुत भी इफ यू आर कंफर्टेबल कि भी हाँ मुझे कुछ रूट वर्ड्स के बारे में पता है, तो किड्स यू विल बी, यू विल नॉट बिलीव, आपके वर्ड्स बहुत इजीली लर्न हो जाएंगे, अंडरस्टैंडेबल हो जाएंगे, ओके okay?
पॉली मीन्स मेनी एंड क्रोमेटिक मीन्स कलर. ओके, तो डिक्शनरी को सर्च करते हुए इसी तरीके से सर्च करना बहुत इजीली लर्न हो जाएंगे. नाउ आई विल टेक यू लीव एवरीवन. थैंक यू एंड थैंक्स फॉर योर लवली कमेंट्स एंड राइट सबमिशन एंड जस्ट बी ब्लेस्ड एवरीवन. स्टे हैप्पी. बाय बाय बाय. थैंक यू.